हेलो दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube चैनल सुजीत हेल्थ में। दोस्तों, आप लोगों के सामने फिर से एक नई वीडियो लेके आया हूँ। वह है दोस्तों बायोकप मिंट सिरप। दोस्तों, बायोकप मिंट सिरप के यूज़, डोज, बेनिफिट, साइड इफेक्ट सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो के अंत तक। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं बायोकप मिंट सिरप के बारे में। दोस्तों, बायोकप मिंट 100 ml के एक बोतल में इस तरह के बोतल में आते हैं, जो कि दोस्तों किसी भी मेडिकल पर आसानी से मिल जाता है। दोस्तों, बायोकप मिंट के अंदर किन किन सॉल्ट को मिलाया गया है यह सब आगे इस वीडियो में बात करते हैं। दोस्तों, बायोकप मिंट के कितने MRP में मिलते हैं यह सब बात करते हैं। दोस्तों, बायोकप मिंट 136 रुपया में किसी भी मेडिकल पर आसानी से मिल जाता है। दोस्तों, बायोकप मिंट 100 ml और 60 ml के पैकेज में भी आते हैं, जो कि दोस्तों बच्चे के लिए अलग शीशी है और बड़े के लिए अलग शीशी है। यह सब किसी भी मेडिकल पर मिल जाते हैं। दोस्तों, चलिए अब बात करते हैं बायोकप मिंट सिरप के अंदर किन किन सॉल्ट को मिलाया गया है और कितने मात्रा में है। जैसे कि दोस्तों, सिट्रीजिन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg है, डेक्सोमेथासोन हाइड्रोक्लोराइड IP 5 mg मिलाए गए हैं, फेनाइल इफ्रेन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg इसमें मिलाए गए हैं। यह सब ग्रुप से मिलकर यह बायोकप मिंट सिरप को तैयार किया गया है, जो कि दोस्तों सर्दी खांसी के लिए सबसे बेहतर सिरप है। और दोस्तों, जिनको बलगम आ रहा है, ज़्यादा खांसी हो रहा है, नाक से पानी बह रहा है, उस कंडीशन में भी इस बायोकप मिंट सिरप को यूज कर सकते हैं। दोस्तों, जो कि बायोकप मिंट सिरप ग्रेमेन मेडिस फार्मास्यूटिकल के द्वारा से तैयार किया गया है। दोस्तों, यह 100 ml के पैकेज में भी आता है और 60 ml के पैकेज में भी। दोस्तों, यह सिरप किसी आदमी को लंबे टाइम से सर्दी खांसी बलगम इस तरह के आते हैं, उस कंडीशन में इस बायोकप मिंट सिरप को यूज करते हैं। और दोस्तों, किसी को दम फूल रहा है या अस्थमा है, उस कंडीशन में भी इस बायोकप मिंट सीसी को यूज करते सकते हैं। दोस्तों, इसमें जो सिट्रीजिन हाइड्रोक्लोराइड IP है, जो एलर्जी को मारता है और नाक को बहने से कम करता है। और दोस्तों, डेक्सोमेथासोन हाइड्रोक्लोराइड है, जो खांसी को दूर भगाता है। यह सब मिलकर इस बायोकप मिंट सिरप को बनाया गया है। दोस्तों, बायोकप मिंट किसी भी मेडिकल पर आसानी से मिल जाता है, जो कि दोस्तों खांसी के लिए बेहतर बायोकप मिंट सिरप को माना गया है। दोस्तों, अब जानते हैं किन लोगों को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, किन लोगों को इस्तेमाल करना चाहिए, ये सब जानते हैं। दोस्तों, इस बायोकप मिंट सिरप को 1 साल से 5 साल बच्चे के लिए नहीं देना चाहिए। दोस्तों, 5 साल से ऊपर 12 साल के बच्चों को 5 से 10 ml तक आप दे सकते हैं। 12 साल से 18 साल तक के 10 ml सुबह 10 ml शाम दे सकते हैं। और दोस्तों, बायोकप मिंट साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो दोस्तों, इस बायोकप मिंट सिरप को साइड इफ़ेक्ट कुछ नहीं होता है। अगर साइड इफ़ेक्ट जैसे कि सिरप पिए हैं उसके बाद एलर्जी हो गया है, देह में चकाते आने लगा है, तो समझ लिए बायोकप मिंट, तो समझ लीजिए दोस्तों यह बायोकप मिंट हमको सूट नहीं कर रहा है। तो तुरंत अपने डॉक्टर से मिले, डॉक्टर के सलाह के बिना किसी भी सिरप को यूज नहीं करें। दोस्तों, यह सब थी हमारी जानकारी। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए
चैनल को सब्सक्राइब करिए, नीचे कमेंट कर दीजिए।